कहाँ देखेगी जब। तो गाइस जैसे मैं चर्च आया था और चर्च में हो रहा है रिहर्सल, क्योंकि करम अगले ही महीना है, तो उसके लिए जोरों से यहाँ पे डांस प्रैक्टिस हो रहा है करम के लिए। तो आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे। मेहंदी लगाई है, देखो कितना मस्त का लग रहा है देखने में भी। कहाँ से डिजाइन कॉपी की? मुनी मम्मी ने लगा दी। तो यानी कि आज पूछी खाना नहीं खाएगी क्योंकि उसके हाथ में मेहंदी लगी है, तो वो पाँव से खाएगी ना। कि क्या से खाएगी? मुनी मम्मी खिला देगी। खिलाने वाला कोई नहीं है यहाँ पे। तो हम लोग का खाना अभी लग चुका है। तो आज खाने में है, क्या बना है हमको तो पता ही नहीं। पोल्टी बना है, देख सकते हैं। और मम्मी अभी सो के उठी है, मैं भी अभी आया, अभी देख रहा हूँ। अभी खाना लग रहा है सबके लिए। तो अभी हम लोग खाना वाना खाएंगे, उसके बाद में कुछ देर के लिए टीवी भी देखेंगे, फिर सो जाएंगे। जो पूछी मेहंदी लगाई थी वो सूख चुका है, तो अभी पूछी उसको धोने के लिए जाएगी। और हम लोग भी खाना खा लिए, तो हम लोग भी सोने के लिए जाएंगे। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं जैसे स्वागत करता हूँ मेरे फिलिप ब्लॉग्स में। एक नए दिन के साथ, एक नई सुबह के साथ शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो गाइस आज सुबह हो चुकी है। आज देख सकते हैं कितनी कड़ाके की धूप निकल चुकी है। बहुत ही ज़्यादा धूप है, देख सकते हैं सुबह सुबह। तो आज बहुत ही गर्मी सताने वाली है। और यहाँ पे देख सकते हैं बरसात के मौसम में ये सब जो फूल है वो फूलते हैं। इनको लिली फूल को बोलते हैं, देख सकते हैं लिली फूल कितने मज़ेदार दिख रही है अच्छी से। हम लोग कर रहे हैं यहाँ पूछी के साथ में। पूछी अपना हाथ दिखाओ, मेहंदी लगाई थी ना। पूछी के मेहंदी जो लगाई थी देखो पूरा अच्छा से, यानी कि कलर आ गया है इसके हाथों में। और हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे जो फेंसिंग था वॉल के ऊपर, वो फेंसिंग को ठीक कर रहे हैं पूछी के साथ में। हाँ पूछी, तो इसको कर लेंगे हम लोग। चलिए तो गाइस फाइनली हम लोग का ये काम हो गया। ये वाला जाली लगाना था, ये हम लोग लगा दिए। तो इधर दिखाओगी, पहले जाली हम लोग लगा दिए हैं, थोड़ा मजबूत हो गई। तो अभी हम लोग चलते हैं। तो मार निकालना पड़ेगा। मार
निकालेंगे लेकिन निकालेंगे क्या में, हम लोग निकालेंगे इसमें। अच्छा से दिखाओ। ये हो गया, इसको ऊपर कूलर में लगा देते हैं ना, इसको साइड में रख देते हैं, गर्मा गर्म है। तो चलो, और बंदर हम लोग का यहाँ का छाना तोड़ दिया है, तो और बीच में पानी भी टपक रहा है, तो वही देखेंगे अभी हम लोग। तो पहले सीढ़ी लाने जाते हैं, सीढ़ी लेके आते हैं। तो हम लोग का छाना में ईटा फंस गया, इसलिए उनके पानी गिर रहा है, सब अंदर घुस रहा है, तो वो नाला से ईटा को निकालना पड़ेगा, तब जाके वो ठीक होगा। तो चलो जाके इस ईटा को निकालते हैं। हाँ, तो यहाँ हेल्प करने के लिए गैबिन चढ़ रहा है, वहीं तक चढ़ो, वहां से ईटा को मांगो, ऊपर मत चढ़ो, ऊपर क्या करेगा। यहाँ इतना बड़ा ईटा था, ही नहीं यहाँ। तो ये ईटा था, तो पूरा नाला ब्लॉक हो गया था। हाँ, तो ऐसे ऐसे करके उतरना है, केबिन उतर रहा है, तो केबिन सीढ़ी में रहना है, उसको देखना कैसे उतरेगी। वो उतर लग नहीं, देखो दी इसे मुर ही नहीं मुर रहा है, उतर दे ला एखन ला केबिन को छोड़ दे, तो वहाँ बैठ उन्हें मुरा। तो एक जन उतर गया है, मेंटेनेंस वाला, उधर जाओ, उधर आओ, घूम। हाँ, घूम ले, हाँ उन्हें मुरा ले, हाँ उन्हें मुर, हाँ यहाँ गोड़ के गोड़, अरे मोया हो तो, पूछी जल्दी उठा में हाथा था और नीचे कर ना, कापो ठीक है। तो पाँव सब कांप रहा है पूछी का, किधर दिखाओ फेस को। तो एक ईटा उतारने के लिए 2-2 जन आदमी लगा यहाँ पे, छाना भी तोड़ दिया वरना। तो यहाँ का जो यानी कि छाना जो पानी टपक रहा था वो बिल्कुल ठीक हो चुका है, अभी ईटा वीटा उतार दिया है। तो चलिए सीढ़ी वीडियो को हटाते हैं ना, लो। तो वैसे इनका 2-3 दिन से तबीयत बिल्कुल ख़राब था, क्योंकि जो हड्डियाँ जो था मम्मी ने खिला दी थी, तो इनका 2-3 दिन ये सब पूरा नशे में थे, तो खाना नहीं खा पा रहे थे। तो अभी देख सकते हैं ये सब फुर्ती हो गए और खाना के लिए कैसे हो रहे हैं, और ये सबको तो खुलना ही पड़ेगा। चलो निकलो निकलो, ये 2 जन को इधर ही रहने दो। जा जा, जा जा, तभी दिखा दे। ओए ओए ओए, गैस जैसे देख पा रहे थे, ये खाना नहीं खा रहा था, खाना खा रहा है, सॉरी खा रही है अच्छा से। अभी एक बार देख के फिर डबल देना पड़ रहा है इसको।
तो सभी का खाना वाना देना हो गया, तो ये सब खा रहे हैं मत से। इनका सबका खाना अच्छा से हो गया कंप्लीट। तो चलो चलते हैं। मेरे लिए भी आइसक्रीम है। ओके बाय बाय बाय। तो गाइस मैं दुकान जाने के लिए रेडी था और देख रहा हूँ कि गाय सब अभी तक खोला नहीं है। अब मैं और पूछी जाएंगे गाय सबको छोड़ने के लिए खेत की तरफ, और फिर वहाँ से आके मैं जाऊँगा दुकान की तरफ। वहाँ तक छोड़ रहे हैं गाय सबको। जैसा आप देख सक रहे हैं पूरी खुली मैदान है, वहाँ पे गाय चरती है, उसके बाद में शाम को वापस चली आती है। तो हमको उतना टेंशन लेना नहीं पड़ता है, बांध के रखना नहीं पड़ता है, वो खुद ब खुद शाम को चली आती है। तो बस हम लोग कुछ सवेरे सवेरे जाके खोल देना पड़ता है। क्या पूछी, छोड़ना पड़ता है ना। क्या बोला तूने? तो यहाँ से भी अब जाएंगे और दुकान खोलना पड़ेगा। तो गाइस इस छोटे से वीडियो को यहीं एंड करते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर, अगर इस चैनल पर नहीं है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हम इसी तरह के मज़ेदार वीडियो बनाते रहेंगे और पूछी के साथ, और दिशा के साथ। दीक्षा के साथ भी